चेन्नई सुपर किंग्स के प्रैक्टिस सेशन के दौरान हमें देखने को मिलता है कि MS धोनी फुल फॉर्म में नजर आते हैं, मनीषा पतिराना को फेस करते हुए नजर आते हैं और एक यॉर्कर के ऊपर एक ज़बरदस्त हेलीकॉप्टर शॉट यहां पर सामने की तरफ लगा देते हैं जो कि 6 रन के लिए जाता है। इस शॉट को देखने के बाद सब काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस नजर आते हैं। इवन मनीषा पतिराना भी इस शॉट को एडमायर करके हंसते हुए नजर आते हैं। बात करें यहाँ पर MS धोनी की, तो MS धोनी ने 3 दिन से प्रैक्टिस सेशन ज्वाइन कर रखा है और हो सकता है कि इस सीज़न के अंदर वो ऊपर बैटिंग करते हुए भी हमें दिखाई दें। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलता है अगली वीडियो के अंदर। तो गाइस बाय।